अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद रेहान है और आप देख रहे हैं फार्मेसी टेक्नीशियन एकेडमी यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में जो हमारा टॉपिक है वो है कफ़ खांसी। तो इसकी दो प्रोटोटाइप ड्रग दी हुई हैं, जिसके अंदर पहले नंबर पे कोडीन और उसके बाद डेक्स्ट्रोमेथोर्फान। तो सबसे पहले कोडीन डिक्रीजेज द सेंसिटिविटी ऑफ कफ सेंटर इन द सेंट्रल नर्वस सिस्टम टू पेरिफेरल स्टिमुलाई एंड डिक्रीज म्यूकोजल सेक्रीशन। These therapeutic effect occur at dose lower than the dose required for analgesia। यानी कि कोडीन जो है एक एनेस्थेटिक है बेसिकली। तो अगर इसको ज़्यादा डोज के अंदर आप देंगे तो ये एनाल्जेसिया और इस तरह की सिचुएशन काज करेगा, लेकिन इसलिए हम इसको लो डोज पे देते हैं ताकि क्योंकि हमें ज़ाहिर बात है वो चीज़ तो नहीं चाहिए हमने सिर्फ खांसी का ट्रीटमेंट करना है। बट स्टिल हैव कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स सच एज कॉन्स्टिपेशन, डिस्फोरिया, फटीग एज वेल एज हैव एडिक्टिव पोटेंशियल। तो लो डोज के अंदर भी इसके ये साइड इफ़ेक्ट मौजूद हैं, जो कि एनेस्थीसिया जब दिया जाता है या इसकी ज़्यादा डोज दी जाती है तब मिलते हैं। इसके बाद है डेक्स्ट्रोमेथोर्फान इज़ अ सिंथेटिक डेरिवेटिव ऑफ मोरफिन that suppress the response of the central cuff center. It has no analgesic effect in antitussive doses। यानी कि लो डोज में इसका कोई ऐसा इफेक्ट नहीं है एनाल्जेसिक। इट हैज़ अ लो एडिक्टिव प्रोफाइल। डेक्स्ट्रोमेथोर्फान हैज़ अ सिग्निफिकेंटली बेटर साइड इफेक्ट प्रोफाइल दैन कोडीन, यानी कि इसके साइड इफेक्ट कोडीन से कम है, इसलिए इसको ज़्यादातर यूज़ किया जाता है। तो इधर इनके ब्रांड नेम भी दिए हुए हैं। कोडीन इतना यूज़ नहीं होता, डेक्स्ट्रोमेथोर्फान फिर भी यूज़ हो जाता है, जैसे पैसिफिक डीएम। तो इसकी जो एब्रीविएशन डीएम है, शॉर्ट फॉर्म। तो जिस भी सिरप के साथ डीएम होगा उसके अंदर डेक्स्ट्रोमेथोर्फान आपको लाजमी मिलेगा। जैसे ये है पैसिफिक डीएम, इसके अलावा एक होता है एक्टिफिट डीएम, एक्टिफिट पी, एक्टिफिट डीएम, उस सिरप के अंदर भी ये मिल जाएगा आपको। उम्मीद है आपको ये लेक्चर समझ आ गया होगा। मज़ीद वीडियोस के लिए अब मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह हाफिज़।